गाइस, वेलकम टू बैक माय चैनल। माई सेल्फ कृतिका ग्रोवर। आज मैं आप लोगों को सिखाऊंगी कि हम लोग जो अपने हेयर पे जो हम लोग बाउंसीनेस कैसे ला सकते हैं। तो आज जो मैं आपको ट्यूटोरियल दे रही हूँ, मैं हेयर डम्मी पे दे रही हूँ और यही सेम प्रोसीजर जो आप ओरिजिनल हेयर पे भी कर सकते हैं। तो आइए मैं आप लोगों को सिखाती हूँ कि हम लोग क्रिम्पिंग कैसे कर सकते हैं। हाउ टू वी यूज़ अ क्रिम्पिंग। मैं आपको इसमें सिखा रही हूँ कि हम लोग जिसमें सेक्शनिंग कैसे कर सकते हैं। तो हम जिसमें 4 सेक्शनिंग करेंगे। तो जो मैंने फ्रंट से पार्टीशन लिया है, ईयर टू ईयर जो हम लोग यहाँ से पार्टीशन लेंगे, एंड मैं इसको टक कर रही हूँ। अब यही सेम जो हम लोग यहाँ से भी करेंगे। ये जो हमारे आगे के 2 सेक्शन हो चुके हैं और पीछे के भी जो सेम ऐसी 2 सेक्शनिंग होती है। मैं इसको कॉम्ब करके नीटली में इसको मैं टक कर रही हूँ। तो गाइस, अब जो आप लोग देख सकते हैं हमारे जो 4 सेक्शन हो चुके हैं, 1 2 3 4। ये जो हमने 4 सेक्शन कर लिए और ये जो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप जो पीछे से क्रिम्पिंग स्टार्ट करें या फ्रंट से स्टार्ट करें। गाइस, अब जो हम इसमें फ्रंट से क्रिम्पिंग स्टार्ट कर रहे हैं, तो मैं इसको जो है पहले सेक्शनिंग को मैं नीट करूँगी। उसके बाद जो मैं एक छोटा सा सेक्शन ले रही हूँ और बाकी सेक्शन को मैं टक कर दूंगी। मैं इस सेक्शन जो मैंने अभी स्मॉल सेक्शन लिया, इसको मैं नीट कर रही हूँ। ये जो मैं प्रेस कर करके मैं कर रही हूँ, आप लोगों को विजिबल हो रहा होगा कि हमारा जो कैसे लुक आता है क्रिम्पिंग का। जिगजैगिंग में जो इसमें हमारा लुक आता है, ये आप लोग देख सकते हैं। आप चाहो तो इसके ऊपर जो है कॉम्ब भी अच्छे से कर सकते हो और इससे जो अपने हेयर्स पे बाउंसीनेस आ जाता है। आप देखिए कैसे वो बिल्कुल ही पतला, मैंने थिन लेयर लिया था और अब जो कैसे मोटा लग रहा है हेयर। और यही सेम लुक जो आपके ओरिजिनल हेयर पे भी आता है। ऐसा नहीं है कि ये डम्मी है तो इसलिए जो डम्मी पे लुक अलग आएगा और ओरिजिनल हेयर पे अलग आएगा, ऐसा नहीं है। अभी जो मैंने नेक्स्ट सेक्शनिंग जो ली है, अब मैं इसके ऊपर मैं क्रिम्पिंग करूँगी। आपको जो बाउंसीनेस दिख रही होगी हेयर में, देखिए बाउंसीनेस कितनी ज़्यादा आई है हेयर में। एंड लास्ट में जो मैं इसमें एक छोटा सा हेयर स्टाइल भी मैं आपको लुक इसमें दिखाऊंगी कि क्रिम्पिंग के ऊपर जो हम लोग हेयर स्टाइल कैसे कर सकते हैं, वो पार्ट भी जो मैं आपको अभी शो करूँगी। ये जो हमने फिर से नेक्स्ट पार्टिंग ले ली है। पार्टिंग जो आपके ऊपर डिसाइड करती है कि आपको कितनी जो उसमें पार्टिंग लेनी है। अगर आप चाहते हो तो आप जो इसमें स्मॉल सेक्शनिंग में भी ले सकते हैं। जैसे मैंने अभी जो इसमें 1 साइडिंग में ही मैंने 4 सेक्शनिंग ली है। अब मेरे जो है फ्रंट से जैसे थोड़े से बाल छूट गए थे, तो मैं बस इन्हीं बालों को पिक कर लूँगी और मैं इसके ऊपर ही मैं क्रिम्पिंग कर दूँगी। तो ये जो आप अपने ऊपर देख सकते हैं कि आपका जो हैंड मूवमेंट कैसी रहती है, किस वे में आपका जो हैंड चलता है। तो आप उस तरीके से भी इसके ऊपर आप काम कर सकते हैं। मैं नेक्स्ट लेयर ले रही हूँ।
हेड से जो हम लोग थोड़ा सा गैप रखते हैं लिटिल बिट, ताकि जो है आपकी स्किन को कोई भी हार्मनेस ना हो। एंड ये क्रिम्पिंग जो हम लोग एंड तक करेंगे। इस साइड पे आप लोग जब बाउंसीनेस देखिए और इस साइड पे आप वॉल्यूम देखिए कैसा आ रहा है। यहाँ पे जो बिल्कुल स्मूथ लुक आ रहा है, यहाँ पे जो थोड़ा सा रफ एंड बाउंसी लुक आ रहा है। यहाँ पे अगर मैं पिक भी करती हूँ तो फिर भी नीचे ही फोल्ड डाउन हो जाता है। यही सेम सेकंड साइड पे हम लोग ये वर्किंग करेंगे, सेम ही प्रोसीजर रहेगा। अगेन जब मैं इसमें सेक्शनिंग लूँगी एंड ऊपर वाले हेयर को मैं टक कर रही हूँ, कॉम्ब करेंगे ताकि नीट हो जाए हेयर एंड क्रिम्पिंग। यही सेम जो मैं नेक्स्ट सेक्शनिंग लूँगी। अगेन जो मैंने एक छोटा सा सेक्शन लिया है, एंड अब मैं इस सेक्शन को नीट कर रही हूँ एंड अब मैं क्रिम्पिंग करूँगी। एंड रूट का जो ज़रूर ध्यान रखेंगे ताकि जो रूट में जो है बिल्कुल भी टच ना हो स्कैल्प पे। एंड जो भी आपके हेयर छूट जाते हैं आप उसको बाद में क्रिम्पिंग कर लेंगे। गाइज यही सेम प्रोसीजर जो हमारे ओरिजिनल हेयर पे भी रहता है। एंड ये जो डम्मी है ये भी ओरिजिनल हेयर की है, तो इसलिए मैंने आपको इसके ऊपर डेमो दिया है। आप लोग देख सकते हैं मैं सेंटर से मैं खड़ी हुई मशीन में यूज़ कर रही हूँ, मैं लिटा के नहीं यूज़ कर रही इसको। वो उसका रीज़न यही है ताकि हमारी स्कैल्प पे जो है मशीन टच ना हो, हीट जो हमारी स्कैल्प पे ना लगे। तो आप लोग देख सकते हैं बाउंसीनेस कितनी ज़्यादा आ रही है। और यही सेम प्रोसीजर जो हम लोग पीछे करेंगे। यहाँ पे मिडल का एक जो सेक्शन होता है इसको हमें बहुत ही ज़्यादा बाउंसीनेस देना होता है, तो इसलिए जो मैं इसको अप में करूँगी, पूरा सेक्शन में एक ही बारी में ले रही हूँ। ये इस सेक्शन में जो बाउंसीनेस ज़्यादा है इसलिए जो मैंने मशीन को ऊपर करके बाल को शेप करके मैंने वर्क करा है। आप लोग जो है देख सकते हैं कि कितना बाउंसीनेस अब लुक दे रहा है ये। एंड अब जो मैं इसमें आपको एक स्मॉल सा एक छोटा सा हेयर स्टाइल मैं आपको इसमें दिखाती हूँ कि हम लोग जो इजीली हेयर स्टाइल जो हम लोग कैसे कर सकते हैं। तो गाइज अब जो हमारी पूरी क्रिम्पिंग हो चुकी है पूरे हेयर्स पे, तो अब जो मैं आपको हेयर स्टाइल सिखाऊंगी जो सबसे बेस्ट और इजी हेयर स्टाइल रहता है। तो आइए मैं आपको सिखाती हूँ। ये मैंने साइड पार्टिंग ली है। तो गाइज अब हम लोग जो ये फ्रंट का वो कर रहे हैं वेरिएशन का, मैं इसमें जिगजैगिंग ले रही हूँ।
पीछे से जब मैंने ईयर टू ईयर पार्टिंग कर लेंगे, आप लोग देख सकते हैं ईयर से वो हमने करा ये। एंड अब मैं इसमें फ्रंट से एक छोटा सा सेक्शन ले रही हूँ एंड हम इसको ट्विस्ट करेंगे। यही सेम प्रोसीजर मैं नेक्स्ट लाइन में भी करूँगी। नीट करेंगे पहले, फिर ट्विस्ट करेंगे एंड पहले वाली के साथ ही मिक्सिंग हम लोग कर देंगे। ये मैं थोड़ा सा पुशिंग कर रही हूँ ताकि जो हमारे इसमें बाउंसीनेस आपको लगे। ऐसी जो मैं एक और सेक्शन करूँगी, अगेन मैं इसको नीट कर रही हूँ, ट्विस्टिंग करूँगी एंड पहले वाले सेक्शन में ही अटैच करेंगे। एंड इसको भी मैं स्प्रेड कर दूँगी। अगेन ये जो लास्ट वाला सेक्शन है, मैं इसमें थोड़े से बाल बाहर छोड़ दूंगी ताकि थोड़ी सी जो फ्लेक्स आपको शो होए। एंड अगेन मैं इसमें ट्विस्टिंग करूँगी एंड ये मैं बैक साइड में लेके जाके ट्विस्टिंग करूँगी एंड फिर से अटैच। तो गाइस अब जो मैं इसमें नीचे से नीट करूँगी एंड अब मैं इसको पिन अप कर दूँगी यहाँ पे। क्रॉसिंग में जो मैं पिनिंग करूँगी ताकि अच्छे से स्टिक हो जाए, ये हटे ना आराम से, पिन जो हमारी लूज ना रहे। तो गाइस अब जो मैंने इसमें पिनिंग सिक्योर कर दी है, अब यही जो हम लोग इस नेक्स्ट साइड पे भी इधर करेंगे। यहाँ से जो नीट कर रही हूँ सेकंड साइड से एंड मैं इसमें से फ्लेक्स निकाल दूँगी। ये मैं ट्विस्टिंग पीछे से कर रही हूँ एंड ये जो है अब हमारा क्लियरली बन चुका है एंड अब मैं इसको सिक्योर कर दूँगी पिन के साथ। अगेन अब जो मैं फिर से क्रॉसिंग में ही पिन लगा रही हूँ एंड अब जो आप इधर एसेसरी भी लगा सकते हैं कि हमारे जो पिन कवर ऑन हो जाए। गाइस अब जो मैं इसमें एसेसरी लगा रही हूँ ताकि हमारी जो थोड़ी सी पिन है वो कवर अप हो जाए एंड इसमें जो बड़ी एसेसरी भी यूज़ कर सकते हैं, मैंने भी छोटी ही लगाई है एंड मैं इस एसेसरी को मैं सिक्योर कर दूँगी। आप लोग देख सकते हैं पीछे से कैसे लुक दे रही है। ये जो है हमारा एक फुल लुक रेडी हो चुका हुआ है। तो आप लोग देख सकते हैं कितना इजी था और सिंपल है ये लुक, और आप जो इसको किसी भी फंक्शन में आप इसको जो ले सकते हैं या डेली वेजेस में भी जब इसको यूज़ कर सकते हैं। तो आपने देखा कि हमने जो है ये बिना स्प्रे के भी हमने कितने अच्छे से ये लुक क्रिएट करा है। अगर आप चाहें तो इसके ऊपर जो स्प्रे भी यूज़ कर सकते हैं। लगा प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताना, और नेक्स्ट लुक मैं आपके लिए क्या लेकर के आऊँ प्लीज़ आप वो भी ज़रूर कमेंट में ड्रॉप आउट करना। एंड थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग।